رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. I am very thankful to the organizers who have ऐसा लगता है कि जैसे इस्तकबाल रमज़ान का ये पहला मौका है, पहली खुशबू है रमज़ान. एंड द इंजंक्शंस ऑफ फास्टिंग, दिस इज द रेलेवेंट आया व्हिच गिव्स अस द इंजंक्शंस एंड आई हैव ट्राइड टू ट्रांसलेट इट फॉर यू. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. द मंथ ऑफ रमज़ान इज द वन इन विच द कुरान वाज सेंट डाउन which is the guidance for the people and a clear guidance, the criterion between right and wrong. Therefore, whoever finds among you this month must fast, and whoever is sick or on a journey should complete the number later on. Allah wishes for you yusra, ease, and does not wish for you usra or hardship. And complete the required number and proclaim the greatness of Allah on what He has guided you with, for which you should be thankful. That is from the Al-Quran. The highlights that I have made is that whoever finds this month in his life, because we never know whether all of us will find the next Ramadan. Life is like that. So if you find it, you have to fast. But if you are sick or on a journey, you may not fast at that particular time, but you have to complete the number later on. So the injunction of fasting so remains. And the spirit is that Allah wishes for you ease and not hardship, because He sees you near. So if we have been given the chance because of illness, sickness or disease to delay Siyam, we have to define what disease is. How do we define the intensity of the disease month? Usually, disease, if acute, is a relatively sudden onset of severe symptoms. For example, acute attacks of asthma, pneumonia, acute appendicitis, and chronic diseases are those which are persistent over a long period of time and the symptoms are not so severe. For example, COPD, chronic bronchitis, hypertension, etc. Although the COPD may change into an acute condition when it becomes an AECB, an acute exacerbation of chronic bronchitis. With that in mind, when not to fast? Fasting is definitely contraindicated in acute diseases, the acute, the term that we have just defined, because it may be hazardous for the patient, and the will of Allah subhanahu wa ta'ala is yusra, ease, and not usra, disease. Chronic diseases should be managed such that they are suitably controlled to enable the patient to do the fasting. And that is again a concern of a Muslim doctor. The responsibility, coming to the responsibility, whose is the responsibility to decide the intensity of disease and the decision to allow or disallow fasting? A doctor should not shirk this responsibility. A doctor who has the fear of Allah subhanahu wa ta'ala has taqwa, a professional expertise, the ilm, and seeks Allah's guidance, hikmah. He has the right and the responsibility to decide about the equity, the intensity of disease, and whether his patient ought to fast or not. He should make, however, all efforts to reduce the disease, particularly focus to enable his patient to fast with ease. This is a responsibility, and there is a lot of jaza, inshallah. In the common pulmonary problems, we all know that one of the most common problems encountered by us is bronchial asthma, or what is now known as the hyperreactive airway. There are two associated conditions which are detrimental to asthma.
One is allergic rhinitis and the post-nasal drip, and the other is a gastroesophageal reflux. One coming from the top and the other as a reflux, and both of them can aggravate asthma. The treatment for allergic rhinitis and post-nasal drip would be one, long-acting antihistamine once a day taken after iftar. Although an antihistamine is not necessary to treat bronchial asthma per se, in fact, they have to be aware that the antihistamine may produce dryness and thirst during the fasting. It may produce drowsiness and may hamper in the ibadah at night. So an antihistamine should only be prescribed if there is a very runny nose or a allergic rhinitis. However, local nasal corticosteroids sprayed in both nostrils before sehri and after iftar, or at least once at night, may be the ideal preventives or controllers of allergic rhinitis and post-nasal drip. For the gastroesophageal reflux, acid pump inhibitors to take a half an hour before sehri, and avoidance of spicy meals, fast foods, and carbonated drinks may be quite logical. But the mainstay of bronchial asthma management are the controller medications. It is not recommended to treat your patients with short-acting bronchodilators during Ramadan. They should be treated with long-acting beta-2 agonist bronchodilators, the so-called LABA. But the LABA must always be accompanied with inhaled corticosteroids used before sehri and iftar. The most important medication would probably be this. And any patient who is on inhaled corticosteroids before Ramadan and his asthma is controlled on this, if his inhalers are taken off, may go into an acute exacerbation. So it is important that long-acting beta agonist along with the inhaled corticosteroids ought to be continued at least before sehri and iftar. Inhalers remain a better option than oral bronchodilators in Ramadan as well. The use of leukotriene receptor antagonist, LTRA, like Ontilucast, once at night is a safe prophylaxis for both atopic and exercise-induced asthma. Inhalers should always be used via spacer devices because they facilitate the aerosol to reach the small airways more than without the inhalers. If you take an example, or let me put it this way, that the larger airways have the cartilaginous rings. Allah ki qudrat ye hai ki usne badi saans ki naliyon mein cartilage lagaya hai. जिसकी वजह से अगर बहुत शदीद सांस का हमला भी हो तो ये बड़ी नालियाँ मुकम्मल बंद नहीं होती. अगर ये कार्टिलेजेस ना होते तो शायद एक ही झटके में हमारा काम तमाम हो चुका हो. छोटी नालियों में मगर जहाँ से के गैस का ट्रांसफर है वहाँ पर ये कार्टिलेज नहीं हो सकता था. लिहाजा ये स्मॉल एयरवे जो कि मेजर बल्क है, इनको एरोसॉल जाने के लिए इट इज़ इम्पॉर्टेंट that we use a spacer. What we do in a spacer, we'll just see, I'll show you the design. They are safer than inhalers alone because no amount of drug is swallowed and absorbed. The drug, and please mark my words, that the drug does not go into the stomach and therefore should technically be safe to use during the fast, even during the fast. This is the inhaler with a spacer device and another spacer device. There are so many other forms, but the construction is that the inhaler is sprayed into the inhaler adapter, and because of that, the drug is suspended in the air of the chamber of the spacer for a short while. During this while, if the patient inhales and exhales the air in the spacer, he will automatically inhale the suspended drug in the air. And the more the breath enters deep down, the drug will also go into the deeper crevices
and into the small airways. This is the rationale of using space. At the end of the mouthpiece, there is a check wall. And when you inhale, the air with the drug enters your lungs. And when you exhale back, मुंह से हटाए बिना उसी में सांस लेनी और निकालनी है. Your exhale breath would go up to the check wall. The check wall would stop it from re-entering the chamber, and it will escape from its sides. And such a check wall movement would continue. And you ought to take 10 to 12 breaths, so that all of the air and all of the drug suspended in the air is inhaled into your lungs. The idea is that because the drug is suspended in the air, you hardly feel the taste, and there is no chance that it would enter your stomach. It would go directly into your lungs along with the breath that you are inhaling into your lungs. So technically, it will not enter the stomach and the rosa. If it is taken out of necessity during the fast should not be altered. This is the way. Coming to the chronic obstructive aspect of the obstructive airway diseases, acute exacerbations of COPD ought to be prevented for the Ramadan. We can prescribe vaccines, flu vaccines, at least three types of vaccines from three different companies are available, and these can be given before Ramadan each year. Pneumonia vaccines taken once in 5 years would be adequate cover. Then there are once a day antibiotics which cover the whole upper and lower respiratory tract infections. They are known as the respiratory quinolones or the macrolides, which can be taken once in a day before sehri. The LABA and ICS and once a day triotropium will also give a very good control for COPD. Chest physiotherapy may be done before sehri, and also there are long acting theophylline which can be taken before sehri and after iftar. So there is adequate coverage available to control the chronic obstructive airway disease and its acute exacerbations as well. Anti-TB medications are usually prescribed on an empty stomach. Although there is only one drug, rifampicin, which is absorbed better on an empty stomach, and the rest may not be necessary for that. But again, in Ramadan, we could suggest that these drugs can be taken immediately after breaking the fast with the sharbat, and then having a meal after the Maghrib prayers. Fasting, however, would be contraindicated in the first 2 months of antitubercular treatment when the patients have active disease, and it would also be contraindicated during the treatment of multi-drug resistant tuberculosis, where the drugs have to be taken in different parts of the day and are quite toxic in nature. And quit smoking. Ramadan is the ideal time to quit smoking. The hours of fasting over the day and the environment of the masjid in the evening and the night is a wonderful opportunity to quit this dangerous habit. The doctor, all of us, are obligated to counsel the patients to stop smoking from a predetermined date, and that the best would be the first of Ramadan. That was my last slide, and if I have missed any important topics or there are any questions, we can cover those in the question and answer sessions. Jazakallah for your kind attention, and wishing you the best of health and ibadah during this Ramadan, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. कि वो इस तरह की सारी चीज़ों का ख्याल रखती है जो इस वक्त की अहम ज़रूरत है. रमज़ान का मुबारक महीना रोज़ों की नेमत के साथ आने को तैयार है, और उसमें हम डॉक्टर्स को जहाँ अपनी इबादत और सारी चीज़ों की तैयारी करनी है, वहाँ हमारे इर्द गिर्द फैली हुई एक आम इंसानों की दुनिया है, जिसमें उनके लिए भी हमने आसानी पैदा करनी है.
रोज़ा एक ऐसी खूबसूरत इबादत है और अल्लाह ताला ने जिस तरह उसका जिक्र किया, मुसव्वर अंसारी ने वो आयात भी दिखाई कि इसको कोई भी खोना नहीं चाहता। ना मालूम ज़िंदगी में बाद में ये इबादत का मौका हाथ आए या ना आए, अगला रमज़ान मिले या ना मिले, तो जिस तरह हमारी ज़िंदगी में इसकी अहमियत है, इस तरह हमें समझना चाहिए बहैसियत तबीब के तमाम इंसान और वो मरीज़ जो हमारे इर्द गिर्द फैले हुए हैं, उनके दिल में भी यह तमन्ना और आरज़ू शायद हमसे ज़्यादा मौजूद हो, और अगर उनको कोई सहूलत फराहम करने का बाइस हम बन सकें तो जहाँ उनकी ज़िंदगी में नेमत का गुज़र हो जाएगा, वहाँ यकीनन हम बहुत अजर कमाने का बाइस हमारे लिए भी होगा कि हमने बहुत सारे इंसानों के लिए सहूलत पैदा की और उनको रोज़ा रखने में आसानी फराहम की। और ये इमाम की एक बड़ी काविश है कि उसने हमें ये शऊर बख्शने के लिए आज का ये सेशन रखा। हम आप सभी जानते हैं कि रोज़े की रिवायत बड़ी पुरानी है, हज़ारों साल पर फैली हुई। बाबुल और नैनवा के ज़माने में जब आशूरी कौम इस दुनिया में आबाद थी और उन्होंने जब सरकशी की और यूनुस अलैहिस्सलाम उनके दरमियान मौजूद थे, तो उस वक्त उन पर अल्लाह ताला ने कहा था कि इससे निकलने का रास्ता ये है कि तुम रोज़े रखो और काट के कपड़े लपेट लो। तो क्या बादशाह क्या आवाम, सब ने इस पर अमल किया। तो इसको हम पीछे देखते हैं तो रसूलल्लाह से पीछे के सारे लोगों के ज़माने में, कुरान ने ख़ुद भी उसका जिक्र कर दिया है, जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए। तो इसकी तारीख बड़ी लंबी है, और अरब के ज़माने में जब घोड़ों को ट्रेन किया करते थे तो उनको उनकी सरकशी तोड़ने के लिए उनको भूखा और प्यासा रखते थे, फिर उनकी तरबियत करते थे, तो सौम का लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे उसके लिए। तो इस तरह हम ये देखते हैं कि ये कोई ऐसा नया मामला नहीं है जो सिर्फ हमारे दीन के साथ है, बल्कि अल्लाह ताला ने अपने इंसानों के साथ हमेशा से किया है। जब हम रोज़े की अमली शक्ल की तरफ आएँ तो उसमें माशाल्लाह हमारे दरमियान अहले इल्म है, मैं उस पर ज़्यादा बात नहीं करना चाहूँगा, लेकिन जो हमारे गिर्द फैले हुए इंसान हैं उनके मसाइल क्या हैं। तो जब हम सर की तरफ से शुरू करते हैं तो महसूस करते हैं कि सबसे पहले ENT के मसाइल का लोगों का सामना होता है, जिसका थोड़ा सा तस्करा मुसव्वर भाई ने भी कर दिया। मैं इस गुफ्तगू की तफसील में जाने से पहले एक बात और ज़रा ज़ोर दे के कहना चाहता हूँ कि देखिए अल्लाह ताला ने रोज़े के अज्ज़ा क्या रखे हैं, कि हमें अपनी भूख और प्यास से दूर रहना है एक ख़ास अवकात में। अवकात कार बयान कर दिया सुबह और शाम के, और उनके दरमियान हमें भूख और प्यास से यानी उसको मिटाने से इज्तनाब करना है, भूखा भी रहना है प्यासा भी रहना है, और अज़दवाजी मामलात शहवानी ख्वाहिशात को रोके रखना है। ये पाबंदी जो है यही हमारी तरबियत का ज़रिया बनेगी, हमारे हैवानी वजूद के तकाज़ों को दबा कर जो जायज़ तकाज़े हैं, आम दिनों में उसकी हुरमत नहीं है, इन दिनों में उसकी हुरमत कायम कर दी। तो ये इताअत की एक शक्ल है, और ये सिर्फ अल्लाह और बंदे के दरमियान है। हम नमाज पढ़ते हैं दुनिया को नज़र आता है, हज करते हैं दुनिया को नज़र आता है, लेकिन ये खालिस इबादत ऐसी है कि मेरे मुंह में रोज़ा है या नहीं है, मेरे अंदर रोज़ा है या नहीं है, मैं जानता हूँ या मेरा रब जानता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने इसमें बहुत आगे बढ़कर कहा कि आम तौर से मुसलमान जब नेकी करते हैं तो मैं उनको 10 गुना से लेकर 700 गुना तक अजर देता हूँ, लेकिन इसकी कोई हदें नहीं बयान की, और कहा कि ये इससे बढ़कर है और मैं ही दूँगा उसको। बड़े यानी लाड से, बड़ी रहबत से, बड़ी चाह से अल्लाह ताला ने जिक्र किया कि इसका तो फिर अजर मेरे पास है, बेपनाह है, बेहिसाब है। तो एक ऐसी इबादत इतनी मुमताज़ और इतनी मकाम वाली हो, फिर हम सब लोगों को चाहिए कि आज अपने आप को ज़हनी तौर पर आमादा करें। तो मैं अपनी बुनियाद यहाँ से उठाना चाह रहा हूँ कि सिर्फ ये वो जगह जब है तो बहुत सारी फ़िक्री मामलात को उलझाने के बजाय हमें जहन में रखना चाहिए कि हर वो चीज़ जो भूख या प्यास में सहूलत पैदा करती है या उसका नेमुल बदल बनती है, वहाँ से हमें लाइन ड्रॉ करनी है कि ऐसा कोई काम हम ना करें जिससे इसमें कोई लापरवाही का अंसर आ जाए। लेकिन उसकी बहुत सारी जुज़ियात के अंदर उलझ कर बहुत सारे इंसानों को रोज़े से महरूम कर देना, ये भी मैं समझता हूँ कि एक काबिल गौर पहलू है, और हमें इस पर ज़रा खुले दिल दिमाग से गौर करना चाहिए। मसलन अगर किसी की आंखों में इतनी तकलीफ़ है कि वो उससे परेशान है और वो डालता है और उसका कोई जायका महसूस होता है अंदर की तरफ, तो भी यकीनन उसकी भूख को भी नहीं मिटाता, उसकी प्यास को भी नहीं मिटाता। लेकिन अगर उस बुनियाद पर उसको हम रोज़े से रोक दें कि भाई तुम ना रखो, तो ये एक ज़रा महरूमी का सबब बनता है। इसी तरीके से जिस तरह उन्होंने फरमाया कि बाज़ दवाएँ ऐसी हैं कि हम रात को खा लें, सहरी के बजाय मैं रिकमेंड करता हूँ कि रात को लेना दवाएं निस्बतन आसान है, इसलिए कि अगर कोई साइड इफ़ेक्ट आ रहा है उसमें कुछ काउंटर एक्ट करना है तो सहरी की निस्बत रात में आपके पास लंबा वक्त है, लंबा स्पैन है, उसको आप डील कर सकते हैं।
ENT से आप नीचे की तरफ उतरते हैं तो आपका हाँ उसमें एक हिफ्ज़ मातकदम बात का जिक्र कर दूं कि लोगों को ये भी बताना है कि आपको अपने रोज़े से प्यार है, रोज़े से मोहब्बत है, तो ये चटोरपन की आदतों पे काबू पाएं, वरना नाक कान हलक के मसाइल बड़े ख़राब हो जाते हैं। जो बहुत शदीद ठंडे जूसेस, पानी और ड्रिंक्स लिए जाती हैं और चाट मसाले बनाए जाते हैं, ये सब चीज़ें हमारे थ्रोट को और साइनसिस को इरीटेट करती हैं। तो इसमें भी हमें चाहिए हम लोगों को अपने पेशेंट्स को अवेयरनेस दें। उससे नीचे आ जाएं तो सीना जलने का मसला रमज़ान का बहुत ही नुमायाँ मसला है और उसमें भी वजह यह होती है कि लोग मिर्च मसाले बहुत खाते हैं अफ्तार में भी और सहरी में भी मुर्गन खानों का रिवाज है। तो हमें लोगों को शऊर देना होगा बहैसियत तबीब, बहैसियत डॉक्टर, कि देखिए आप रमज़ान से चूँकि मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, रोज़ा रखना चाहते हैं, रोज़े खोना नहीं चाहते, ये ना हो कि दो चार दिन बाद आप छोड़ के बैठे हुए हैं कि जी मैं तो बीमार हो गया। तो हमें पहले से शऊर देना है सब लोगों को, जहाँ तक हो सके कोई ऐसी चीज़ें आवेदन कर सकते हैं, अपनी क्लिनिक्स में पोस्टर्स बना के लगा सकते हैं या जो शख्स भी उसमें प्रोन है उसको भी गाइड कर सकते हैं। एक ख़ास बात ये देखिए कि लोग इस खौफ से कि दिन में प्यास बहुत लगेगी तो सहरी के बाद गिलास पे गिलास चढ़ा रहे होते हैं। मैंने अमलन प्रैक्टिस भी की और मैं बड़ा स्ट्रॉन्गली रिकमेंड करता हूँ कि सब लोग इसको प्रैक्टिस करके देखें। बड़ी आसान बात है कि अगर थोड़ा सा जल्दी उठें, आप अधाबी में ना हो, सहरी के लिए मुनासिब वक्त हो, तो पहले उठते ही 2-3 गिलास आप पानी पी लीजिए, फिर नफिल पड़े, थोड़ी सी तहज्जुद पड़ी, फिर आप सहरी पे गए, तो इस दौरान वो पानी आपका काफ़ी पूरा हो गया। सहरी के बाद नॉर्मल चाय लेनी है तो वो ले लीजिए, एक आध घूट दो घूट पानी ले लिया कि नाली साफ़ होगी, उसके बाद ये पानी पीना ख़तरनाक है क्योंकि फिर वो स्प्लैश करता है और इस फेगस में आता है और इस उसमें इन्फ्लेमेशन होती है इस फेगस की और ये सारे मसाइल होते हैं और समटाइम गैस्ट्रिक एम्प्टिंग भी डिले होती है। तो उसमें कोई इतना खौफ खाने की ज़रूरत नहीं कि सारा दिन पानी नहीं मिलेगा। अगर आपने शाम के औकात में अच्छा लिया, सही तरावी पे तरावी के बाद अच्छा लिया और सुबह उठ के ले लिया, वो पानी का कोटा पूरा हो गया, उस वक्त का एक गिलास आपको इतनी मदद नहीं करेगा जो बाद में आप लेंगे। तो उससे कम अज़ कम सीने की जलन से आप महफूज हो सकते हैं। और आगे की तरफ अगर आएँ तो फिर नीचे अंदरियों में जो गैस्ट्रोएंटेराइटिस के मसाइल हम इनवाइट करते हैं, वॉमिटिंग, डायरिया, फूड पॉइजनिंग, इसमें भी सबसे ज़्यादा जो बाहर के आइटम्स हम लेके आते हैं, समोसे और रोल और ये, और एक हमने तरीके से अपने आप को बहुत सारी चीज़ों से रोका होता है कि अल्लाह ताला ने हमें रोका है भूख से, प्यास से और अजवाजी मामला से। तो एक तरफ से हमने आउटलेट बनाते हैं यार बड़ी अयाशी करनी है, बड़े अरमान निकालने, ये भी मैं समझता हूँ कि हमें फोकस करना चाहिए अपनी साथ के लिए भी और अपने मरीज़ों को भी शऊर देना चाहिए कि ये कोई ऐसा मौका नहीं है। रमज़ान में आप वही सादा खुराक इस्तेमाल करें जो आम दिनों में करते हैं, जिसके लिए आपका मैदा और जिगर आदि है, तो अपने आप को ज़्यादा मुश्किलात में भी नहीं डालना चाहिए और ये इस तरह की टेम्पटेशन से दूर रहें ताकि जो तस्की नफ्स मतलूब और मकसूद है उसके ऊपर ज़्यादा फ़र्क ना पड़े। और आगे की तरफ अगर चलें तो फिर हमारा ये जो स्केलेटल सिस्टम है ये भी काफ़ी अंडर बर्डन आता है रमज़ानों में, क्योंकि बेशुमार इबादत का शौक़ होता है, नवाफिल भी पढ़ रहे होते हैं, तरावी भी पढ़ रहे होते हैं, तो हमारे जोड़ों बंद समटाइम इस काबिल नहीं होते कि उसको सहार सकें और आम दिनों में हम भी ऐसा काम कर भी कम रहे होते हैं। तो उसमें भी मैं ये कहूँगा कि अक़ल का दामन हाथ से ना छोड़ें, कुर्सी पर बैठ के नमाज़ पढ़ने के मौके हैं उसका फ़ायदा उठाइए, ताकि जो उठक बैठक करने से नी जॉइंट, एंकल जॉइंट, इसके आर्थराइटिस आपको आ सकते हैं, उससे बचने की कोशिश कीजिए। कोई बड़ी बात नहीं इसमें, अल्लाह ताला ने हमेशा दीन में आसानी पैदा की है और वो बेहतर जानने वाला है कि आपके मसाइल क्या हैं। यानी आप इसमें हमेशा क्लियर रहें कि अल्लाह ताला का और बंदे का रिश्ता 1-to-1 है और बड़ा क्लियर है, आपके दिल में नेहा खानों में छुपी हुई बात भी वो जानता है। तो दीन हमसे सिर्फ ये चाहता है कि हमारे अंदर सरकशी ना हो, लापरवाही का अंसर ना हो, हम कैजुअल ना लें दीनी मामलात को, लेकिन अगर हमारी कुछ मजबूरियां हैं और हम जानते हैं तो हमारा रब बेहतर जानता है। फिर ना किसी इंसान से शर्माना है ना सोसाइटी से शर्माना है, ये हमारा रब का और हमारा ज़ाती मामला है। तो यही ताल्लुक़ को ज़्यादा से ज़्यादा पुरजोश बनाना चाहिए और इस पर यकीन रखना चाहिए कि हमारा रब नहायत मेहरबान और रहमत वाला है। तो इसमें भी अपने आप को कुछ तशद्दुद में डालना और रोपड़े में देखता हूँ कि मसाइल का शिकार होते हैं इस जज्बे के तहत। आगे बात आ जाती है कि अगर बीमारी इस तरह की है और फूड पॉइजनिंग हो रही है और ये सब चीज़ें हैं, तो उसमें अगर दौरान रोज़ा एक कैफियत पैदा हो गई, आप पहले से नहीं जानते थे, सुबह आपने अच्छी भली सहरी की है और दिन में मोशंस शुरू हो गए, कुछ हो गए, तो उसमें भी वही बात आती है कि डॉक्टर
अल्लाह ताला के मामलात और हदों को जानते हुए उसको वो ज़रूरत पूरी कर रहा है जो उसकी ज़ाया हो रही है। अगर गैस्ट्रोएंटेराइटिस में आप ड्रिप लगा रहे हैं तो ये उसके रोज़े को आसान करने के लिए नहीं लगा रहे, उसकी प्यास को बुझाने के लिए नहीं लगा रहे, बल्कि इलाज करने के लिए लगा रहे हैं, वो ज़रूरत है। और अगर उसका रोज़ा पूरा हो जाता है इस बहाने से, इस सहूलत से, तो मैं उसमें कोई आर महसूस नहीं करता, चूँकि जो बुनियादी बात है वो ये है कि भूख और प्यास को आपने उसके साथ उसको महफूज रखना है। लेकिन बीमारी बीच में आ गई तो बीमारी का इलाज हो रहा है फिर। लेकिन कोई मरीज़ आता है, डॉक्टर साहब ऐसा है कि मैंने सुबह रोज़ा रख लिया था, अब मुझे बड़ी प्यास लग रही है, पानी तो पी नहीं सकता हूँ, मुझे ज़रा डेक्सट्रोज वाटर की ड्रिप तो लगा दें, और एनर्जी भी कम लग रही है, तो ये सरासर एक धांधली वाली बात होगी, और अल्लाह ताला से कोई चीज़ छुपी हुई भी नहीं है। तो इसमें भी मैं यही समझता हूँ, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शंस, इंट्रावीनस इंजेक्शंस, ये सारी वही बात है कि अगर इंसान की मेडिसिनल नीड है तो इंसान इस मेहरबानी का और इस सहूलत का हकदार है, और अल्लाह ताला इस मामले को पसंद फरमाएंगे, नाराज़ नहीं होंगे। अगर एग्जामिनेशंस की बात आ जाती है कि उसमें बाज़ लोग बड़े हसास होते हैं, वो भी वही बात है कि बाज़ हमारे प्राइवेट पार्ट्स के एग्ज़ामिनेशन जिसमें पर रेक्टम और पर वजाइना में एग्ज़ामिनेशंस हैं, उसमें भी वही बात है कि ये मेडिसिनल नीड के तहत हो रहे हैं, मर्ज को पाने और पहचानने के लिए हो रहे हैं, तो उसमें मैं नहीं समझता कि किसी को रोज़े को कोई नुकसान पहुंचता है, ना करने वाले को, ना उस एग्ज़ामिनेशन का हिस्सा बनने वाले को, क्योंकि शैवानी मामलात बीच में नहीं हैं, और इंसान ख़ुद अपने बारे में जानता है कि अगर वो उन हदों में जा रहा है तो अल्लाह की पकड़ से बचने वाला नहीं है। इसी तरीके से अगर कोई एप्लीकेशन या दवाएं इस्तेमाल करनी है और वो मजबूरी है, तो मेरा एक्चुअली इशारा यही है कि गैर ज़रूरी तौर पे इंसानों को रोज़े से महरूम रखना नहीं चाहिए, बल्कि हर सहूलत को रखना चाहिए। और सेंट्रल आइडिया वही है जो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हारी भूख और प्यास के ज़रिए से हम तुम्हारी तरबियत करना चाहते हैं, और अज़वाजी मामलात और शैवानी मामलात से आपको इस मामले में रुकना है। तो ये तो हमारे हैवानी वजूद से मुतालिक बात है। थोड़ा सा वो एज़मा के ऊपर भी एक लाइन ऐड करना चाहूँगा कि वो भी अपनी ज़ात में इन्हेलर्स उस तरह ही की गैसेज और हवा पर मुश्तमिल हैं जैसे कि हम यहाँ कभी धुआँ सूंघ लेते हैं, कहीं गर्द गुबार को अंदर ले लेते हैं, कहीं कोई और किसी कस्म का स्मेल आ रही होती है, कहीं एयर फ्रेशनर छिड़का हुआ होता है, कहीं कुछ होता है, कहीं खुशबू लगाई होती है, वो भी हमारे अंदर जा रही होती है। तो अगर इस तरह की कोई चीज़ जाती है जो हमारी ना भूख मिटाती है ना प्यास मिटाती है, तो उससे भी कोई खौफज़दा होने की बात नहीं है। और अल्लाह के वो बंदे जिनको अल्लाह ताला ने इस तरह की मोहताजी में डाला है, अगर वो उसमें से गुजरते हैं और हम उन्हें सहूलत दे देते हैं, इन्हेलर यूज़ कर देते हैं, तो मैं नहीं समझता कि दिन के औकात में भी रोज़े की हालत में इस्तेमाल करने में कोई वो चीज़ माने हैं। और आखिर में मैं दूसरे चीज़ों की तरफ थोड़ा सा इशारा करूंगा कि इंसान के रूहानी वजूद और उसकी भी कुछ बीमारियां हैं, और ये बेहतरीन मौसम है कि हम ख़ुद भी अमल करें और अपने जो मरीज़ हैं उनको भी इशारा दें कि हमारे अंदर जो हसद, लालच, कीना, माल से मोहब्बत, ये सब चीज़ें हैं, इनको निशाना बनाएं, इन बीमारियों से भी निजात हासिल करें। और ये बेहतरीन मौसम है खुदा से ताल्लुक़ जोड़कर यतीमों का ख्याल रखें और अकरबा जो हैं उनका ख्याल रखें, कोई कर्ज़दार है उसको कर्ज़ के नीचे से निकाल लें, तो ये भी बीमारियों की एक शक्ल है जिससे हमें इसको भी इसी अम्ब्रेला के तहत डिस्कस करना चाहिए। और आखिर में इंसान का जो नफ्सियाती वजूद है वो आपको पता है कि आज के ज़माने में कितना दबाव का शिकार है कि हम स्ट्रेस की दुनिया में रह रहे हैं और उसकी तफसीलात में जाने की ज़रूरत नहीं है। दिन और रात स्ट्रेस है हर किस्म का, और वो स्ट्रेसेस भी अब सोसाइटी में आ गए हैं जो वहम अपमान में भी नहीं थे आज से 20 और 25 साल पहले। उस स्ट्रेस के बीच में आपको पता है कि फिर एंग्जाइटी और फिर डिप्रेशन, उसके समंदर में आपका गुजर है रोज़ा शब, उससे भी निकलने का ज़रिया यही रमज़ान है। और इसमें अल्लाह ताला की अगर इस बात को हम जान लें और पहचान लें कि उसने हमें आजमाइश के लिए पैदा किया है, और आजमाइश की शक्लों में ये आजमाइश भी है, और बाद अवकात हमारे आमाल का जो नतीजा है वो भी आ रहा है, तो ख़ुद भी तौबा की तरफ माइल होना है और अपने इर्द गिर्द की दुनिया में भी लोगों को सेंसिटाइज करना है कि वो तौबा की तरफ माइल हों, और अल्लाह ताला हमें इस मामले से बचाए, निजात दे, एक तरह का अजाब है, और उससे निकलने का रास्ता यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार और लोगों को इस तरफ माइल करना। तो मेरा ख़्याल में चंद गुजारिशात हैं, और अगर कोई बात रह गई तो इंशाल्लाह उसके बीच में क्वेश्चन आंसर सेशन में ले लेंगे। बहुत शुक्रिया। And it's never nice to follow the good speakers. And thank you very much the organizing committee for inviting people who are diabetic. And a lot of them, you know, despite
medical recommendations. There are no definite guidelines as far as the Ramadan fasting is concerned, or there is not what we call the evidence-based medicine. Like जब भी हम बात करते हैं evidence की, लेकिन whatever interest जो रमजान के बारे में create हुआ है, which has been there in the last only 15 years, और हम सबको पता है कि हर साल रमजान 10-11 दिन पीछे जाता है. So if you talk in terms of 365 days, different. जब मैं बच्चा था तो रमजान सर्दियों के मौसम में था. आज ना when I'm in this middle age, अभी गर्मियों में है. And probably when I'm of an old age, it will again be in the winter season. तो 12 घंटे का रोज़ा है, कुछ मुल्कों में ये 18 घंटे का रोज़ा है, गर्मियों में 15 घंटे का आजकल होगा. So to have a definite guidelines, the evidence medicine, हम लोगों को डॉक्टर्स को भी रिसर्च करनी है, it will take more than 30 years. फिर हम कह सकेंगे कि सर्दियों में रमज़ान ये होना चाहिए, गर्मियों में रमज़ान ये होना चाहिए. जो लोग वहाँ पे वेस्ट में रहते हैं, यूरोप में रहते हैं, उनका रोज़ा 18 घंटे का है, उनको किस तरह रोज़ा रखना है, उनकी गाइडलाइंस क्या है. सो इट्स अ वेरी लॉन्ग एंड स्टिल अ लॉट ऑफ रिसर्च वर्क दैट नीड्स टू बी डन बाय द मुस्लिम डॉक्टर्स. दिस हैज ऑलरेडी बीन सेड बाय डॉक्टर मुसव्वर अंसारी. This is what is said in the Quran, fasting is prescribed for you as it was prescribed for those before you, so that you may guard, taaki hum gunahon se bache aur hamare gunah maaf ho. And Allah desires ease for you, He does not desire hardship for you. And this is the beauty of our religion. It's so much flexible that no other religion is so much flexible. Ke jo log bimar hai ya koi bhi wajah hai, har lihaz se hame inhone yahan pe kuch na kuch मतलब थोड़ी सी सहूलतें दी हुई है अल्लाह पाक ने. दिस व्हाट आई सेड दैट व्हाट आई एम गोइंग टू डिस्कस इज रिफ्लेक्टेड द एक्सपर्ट ओपिनियन रादर देन द एविडेंस बेस्ड मेडिसिन. इश्यूज क्या है जब लोग रोजा रखने को कहते हैं डायबिटिक के पेशेंट. साइकोलॉजिकल जस्ट नाउ इट वाज मेंशन कि लोग चाहते हैं कि हम रोजा रखें. मेडिकली हम कहते हैं नहीं रख से ये प्रॉब्लम है, बट आवर जॉब इज टू हेल्प देम. कौन लोग रोज़ा रखेंगे? पीपल हु शुड नॉट फास्ट. और रमज़ान में जो लोग रोज़ा रखते हैं उन्होंने क्या एहतियात बरतने हैं रमज़ान में, किस तरह इन्होंने अपनी शुगर को मॉनिटर करना है, किस तरह इनकी रमज़ान से पहले हमने तैयारी करनी है. और ये तैयारी डायबिटिक के पेशेंट की रमज़ान से कम 1.5-2 महीने पहले होगी. क्या क्या इनकी दवाइयों में हमें चेंजेस लेके आने हैं. एंड ऑब्वियसली लाइक आई सेड स्टिल वी मुस्लिम डॉक्टर्स हैव टू डू अ लॉट ऑफ रिसर्च. And then this research needs to be put into practice. What are the problems? क्या मसले हो सकते हैं जब एक रोज़ा रखता है डायबिटिक का पेशेंट? शुगर लो हो जाएगी, हाइपोग्लाइसीमिया, शुगर बढ़ जाएगी. कभी कभी ये कंडीशन जिसको हम कीटोसिडोसिस कहते हैं, लोग बेहोश हो जाते हैं, या ये होता है कि पानी की कमी हो जाती है, डिहाइड्रेशन एंड थ्रोम्बोसिस. और भी बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन है, बट दिस आर द मेजर कॉम्प्लिकेशंस विच वी आर ऑलवेज वरीड ऑफ. गाइडलाइंस क्या है टाइप 1 के? जो लोग इंसुलिन पे हैं उनके लिए हमेशा से आज से 10 साल पहले एक प्लेटफॉर्म पे खड़े होकर मैंने कहा था कि ये लोग रोज़ा रख सकते हैं, तो सम ऑफ द माय सीनियर्स दे रेज देयर आईब्रोज एंड सेड कि ये पागल है. बट नाउ लुक एट इट, नॉट इवन द टाइप 1 आर फास्टिंग पीपल विद इंसुलिन नाउ, विद इवन द लेडीज हु आर प्रेगनेंट एंड हु आर टाइप 1 डायबिटीज आर फास्टिंग इन द मुस्लिम वर्ल्ड. So things have changed, we have got now facilities, we can monitor the blood sugar, we can advise them, and I'm sure inshallah with time most of our diabetic patients will be fasting. But still having said that, absolute contraindications ke bahut diabetes control mein nahi ho, ya log wo jo insulin pump pe ho, ya wo log jo insulin din mein 2 martaba se zyada le rahe ho, ya wo log jo akele reh rahe hain, ya inko koi bahut bada dil ka masla hai, wo log theek hai roza na rakhe. But otherwise वो मरीज टाइप 1 डायबिटीज़ के छोटी उम्र के लोग हैं जिनका वेल कंट्रोल है, जिनको डायबिटिक कीटोसिडोसिस नहीं हुआ या उनका ब्लड शुगर वेल कंट्रोल है, दे शुड फास्ट. हालांकि IDF इंटरनेशनल डायबिटिक फेडरेशन कहती है दे शुड फास्ट विद द रिस्क, बट नाउ व्हाट वी से दे कैन फास्ट विदाउट रिस्क. टाइप 2 के मरीज जिनको बड़ी उम्र में होता है उनका क्या है? द पीपल हु कैन नॉट फास्ट, एक जगह जहाँ पे प्रॉब्लम होता है खासकर इस गर्मी के मौसम में इज द डायबिटिक नेफ्रोपैथी, जिनको गुर्दों का मसला है, जिनको एडवांस दिल का मसला है, ऑटोनॉमिक न्यूरोपैथी है,
जहाँ पे मेरा खाना सही तरह से पेट में आगे नहीं बढ़ता या मुझे पता नहीं चलता मेरी शुगर किस वक्त लो हो गई, उन लोगों में हम चाहते हैं कि वो रोज़ा ना रखें क्योंकि अगर उनकी शुगर कम होगी तो हमें पता नहीं चलेगा। या वो लोग जिनका शुगर बहुत उतार चढ़ाव होता है, कभी 100 हो गया, कभी 70 हो गया, कभी 400 हो गया, उन लोगों का हमें रमज़ान में मसला होता है। या वो लोग जिनको टीबी का, डॉक्टर साहब ने भी कहा कि शुरू के 2 महीने में टीबी हो गए, या उनको सीवियर ब्रोंकल एस्मा है, या अल्लाह माफ़ करे किसी को कैंसर है, उन लोगों का हम कहते हैं एज अ डॉक्टर्स वी डू एडवाइज दैट दे शुड नॉट फास्ट बिकॉज इट्स मेडिकली नॉट सेफ। व्हेन इट कम्स टू द मैनेजमेंट इन डायबिटीज रमज़ान के अंदर में द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज प्री रमजान काउंसलिंग। मैनेजमेंट डायबिटीज़ की विल डिस्कस दैट। प्री रमजान काउंसलिंग ये डॉक्टर्स के लिए बहुत ज़रूरी है। ये नहीं होता कि आप दवाइयों में बदली कर दें। हर मरीज़ का हमें अलग अलग सोचना है। गिव यू एन एग्जांपल, आप इस शहर में व्हाट वी कॉल द कॉस्मोपॉलिटन सिटी, लाइक आई ऑलवेज से मेमन लोग हैं जो मगरिब पे खा लेते हैं, देन देयर आर अदर कम्युनिटीज जो इशा के बाद खाना खाते हैं, दे हैव समथिंग डिफरेंट टू ईट एट द मगरिब टाइम। कुछ लोग इशा के बाद फ्रूट्स खाते हैं, उतना नहीं खाते। तो हर लोगों का खाने का तरीका अलग है, उस हिसाब से सो यू नीड टू सिट विद देम एंड डिस्कस कि आपका खाने का स्टाइल क्या है, उस हिसाब से आप उनकी दवाइयाँ एडजस्ट करेंगे। फिर दूसरा जो आता है एक चीज़ प्री रमजान काउंसलिंग में, मरीज़ से आपने पूछना है वो तरावी पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते। 1 घंटे की अगर आप तरावी पढ़ते हैं, विच इज़ इक्विवेलेंट टू हाफ एन आवर वॉक, तो जो लोग तरावी पढ़ते हैं उनको रमज़ान में वॉक करने की, एक्सरसाइज करने की ज़रूरत नहीं है। तो जो लोग तरावी नहीं पढ़ते, सिर्फ इशा की नमाज़ पढ़ते हैं किसी की वजह से, तो फिर आप उनको जैसे बता दें कि आप इशा की नमाज़ के बाद वॉक कर लें। फिर लोगों का कुछ तरीका होता है, जैसे सहरी करते हैं, कुछ लोग 2 बजे सहरी करके सो जाते हैं, लेकिन जो शुगर के मरीज़ हैं उनको हम चाहते हैं कि लास्ट मिनट पर ये सहरी करें, मतलब फजर की अजान से 10 मिनट पहले सहरी कर ले, और खाना का भी फिर उनको हम इस तरह एडवाइस देते ताकि वो 15 घंटे की फास्टिंग सर्वाइव कर सके। सो यू नीड टू सिट विथ योर पेशेंट एंड डिस्कस देयर लाइफ स्टाइल एंड देन यू नीड टू एडजस्ट द डाइट एंड द ड्रग्स अकॉर्डिंगली। इस तरह नहीं है कि डॉक्टर इब्राहिम ने एक मरीज के लिए एक लकीर खींच दी कि इस तरह दवाई देनी है तो अब सबके लिए वही नुस्खा होगा। नहीं, इट हैज़ टू बी अकॉर्डिंग टू एन एवरी इंडिविजुअल विथ हिज लाइफ स्टाइल। जैसे मैं खातूनों को कहता हूँ कि अगर आप दिन के वक्त शॉपिंग के लिए जाती हैं, घर की सब्ज़ी खरीदने जाती है, अगर उनको डायबिटीज़ है आप उनसे कहते वो खरीदने ना जाए, धूप में ना निकले, दे कैन गो अराउंड एंड इन द इवनिंग एंड डू देयर थिंग्स, यू नो, शॉपिंग। रमज़ान से पहले शुगर इनका देखना है कि इनका शुगर कंट्रोल में है कि नहीं है। डॉक्टरों ने खास करके इनके गुर्दों के टेस्ट करवाने हैं, इनके दिल की पट्टी और करवा के देखना है, इनको कोई दिल का मसला तो नहीं है। मैंने एग्जामिनेशन करके देखना है कि उनको और कोई चेस्ट के प्रॉब्लम्स के तो नहीं है। वो सारी चीज़ें हमने रमज़ान से पहले देखनी है और उसके बाद फिर डोज एडजस्ट होगा। मरीज़ के साथ आप अक्सर व बेशतर हम कहते हैं, जैसे मैंने पहले ही कहा, मसले क्या होंगे, या मेरी शुगर कम हो जाएगी या मेरी शुगर बहुत बढ़ेगी। हम मरीज़ को तो कह देते हैं तुम्हारी शुगर कम होगी तो तुम्हें चक्कर आएंगे, हाथ पैर कांपेंगे, और फिर इनसे कह देंगे ज़्यादा हो जाएगी तो तुम्हें ये होगा। आई हैव ऑलवेज मेंटेन दैट जब भी शुगर के हाइपोग्लाइसीमिया के सिम्टम्स आप मरीज़ को बताते हैं, मेक श्योर उनके फैमिली मेम्बर भी साथ में हो। अगर मुझे हाइपोग्लाइसीमिया हो गया, खुदा ना करे मैं बेहोश हो गया, तो मेरी बीवी को तो पता ही नहीं है कि मुझे अब क्या करना है, मुझे चक्कर आ गए, मुझे गनूदगी हो गई। So counseling when you're inviting before Ramadan patient, make sure that the family members are there. Unko aapne batana hai unka khane ka tarika kya hoga, unki dawaiyon ka kya hoga. Mareez ke saath family ki counseling is must. Sugar Ramadan mein kis tarah monitor karna, we'll talk about that later on. Taravi ka maine jaise kaha ki taravi jo log padhte hain unka alag hoga, jo log taravi nahi padhte, जो लोग ब्लड शुगर करते हैं उनको जैसे आपने समझाना है कि अगर उनका रोज़े के दरमियान इनका शुगर बहुत लो हो गया या बहुत ज़्यादा हो गया तो उनको रोज़ा किस वक्त तोड़ देना है, किस वक्त डॉक्टर से मशवरा करना है। छोटी सी एक मिसाल दो, इवन आई हैड टू लूज माई वन ऑफ द रिलेटिव्स, कार्डियक पेशेंट थे, 5:15 बजे उनका क्या हुआ, शुगर लो हो गया। उन्होंने कहा नहीं, मैं तो रोज़ा नहीं तोड़ूंगा, 1 घंटा 2 घंटा बाकी है, बस मैं रोज़ा निकल जाएगा।
No, your patient should be advised that if they have a high blood pressure, cardiac problem, hai, Allah Pak ne kahin mana ne kiya ka ab roza na tode. Medical reasons hai, roza tod de. Un sahab ne roza nahi toda. He had a heart attack and he died. So families should be advised that you should not listen to your dear ones. Force them that they should break their fast. A special precaution, like I said, kasehri bilkul aakhri waqt karni hai. Schedules hamara humne change kar dena hai. Wo log jo bahut zyada kaam karte hain garmi ke andar mein, unko kya precautions lene hain, kis tarah apni activities karni hai. Diet is the most important thing. Lot of people here may not like my statement, lekin aaj aap internet pe baithenge, one of the things that comes under criticism by the Western people when they write on the internet ke Musliman Ramzan ke mahine mein bada khate hain, they enjoy their foods, they eat a lot. My argument is yes with them that main thoda bahut khata zarur hoon, lekin ek jo cheez Ramzan mein mujhe bahut achhi lagti hai, har ghar mein acha khana banta hai aur har ghar ke bande se kahin na kahin kisi gareeb ko jata hai. The thing that I like about Ramadan is कि बहुत सारे गरीबों को अच्छा खाना खाने मिलता है जो उनको पूरे 11 महीने में नहीं मिलता. मस्जिदों में आप देखें रौनक होती है, हम और आप खाना बेचते हैं. सो दैट्स द ब्यूटी व्हेन आई आर्ग्यू विद द यू नो गोरे से, मेरी भी जब भी बहस होती है कि हमारे इस मज़हब में एक चीज़ अच्छी है कि एक महीने में हमारे बहुत गुरबाओं को अच्छा खाना मिलता है. यू डोंट नीड टू चेंज योर डाइट, नॉर्मल डाइट रिपेटन नंबर ऑफ मील्स. लाइक मैंने कहा कि कुछ लोग सिर्फ इफ्तारी और सहरी करते हैं, कुछ लोग तीन मरतबा खाना खाते हैं. खाना ऐसा हम रमज़ान में खाएं जो स्लोली एब्जॉर्ब हो, खास करके सहरी के ऊपर, ताकि वो हम 15 घंटे आराम से निकाल सके, जिसको हम कहते हैं कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स रादर देन रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स. यू नीड टू ईट द कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स. चपाती खानी है आपको, इवन वी डू अलाउ द पराठाज नाउडेज. थोड़े से तेल के अंदर में सहरी पे पराठा बनाओ, वी डोंट माइंड. अंडा भी वी डोंट माइंड, यू नो कीपिंग एन आई ऑन द कोलेस्ट्रॉल. ऑयल भी आप सहरी पे इस्तेमाल कर ले, कोई मसला नहीं है, बट वी प्रेफर द लो फैट थिंग्स. इस्पागुल का इस्तेमाल विच वुड डिले द एब्जॉर्प्शन ऑफ द फूड. बहुत सारे होते हैं, डॉक्टर साहब हम खजूर खा सकते हैं. बहुत सारे लोग मुझसे सवाल करते हैं, डॉक्टर साहब शहद ले सकते हैं. एज फार एज माई नॉलेज इज कंसर्न, लॉट ऑफ लर्निंग पीपल आर हियर. मजहब में कहीं नहीं लिखा कितनी को 10 खजूरों से रोज़ा खोलना है. आप एक खजूर से भी खोल के सुन्नत पे अमल कर सकते हैं. शायद भी आप एक छोटी सी चम्मच लेके मज़हब पे अमल कर सकते हैं. सो यू नीड टू टेक द सैंडविचेस लो फैट. लो फैट लस्सी ले लें या लेमनेड ले लें, इंस्टेड ऑफ इतने जूसेस लेना शुरू कर दें या शरबत लेना शुरू कर दें. आलू छोले इज अ वेरी गुड हाई फाइबर डाइट. व्हेन आई हैव शोन दिस फोटोग्राफ, आई डोंट मीन कि इतना सब कुछ खा लो. You have to select one or two of these at iftari time. We don't tend to eat. Iska to concept hi nahi hai Ramzan mein. You need to avoid har bar ki dukaan pe now when it comes to the medication, sabse bada jhagda yehi hai, dawaiyan kaise adjust hogi. और हम डायबिटिक के पेशेंट्स को तीन लोगों में डिवाइड कर देते हैं, वो लोग जो डाइट पे हैं, वो लोग जो दवाइयां ले रहे हैं, वो लोग जो सुबह और शाम को दवाइयां लेते हैं दिन में एक बार या दिन में दो बार, या वो लोग जो इंसुलिन पे हैं, और अगेन वो लोग इंसुलिन पे जो दिन में एक बार भी इंसुलिन ले रहे हैं दवाइयों के टेबलेट के साथ, या दिन में दो बार भी. और आजकल हम विद द मेडिकल एडवाइस एंड सुपरविजन वी डू अलाउ पीपल इवन हु आर टेकिंग इंसुलिन 3 times a day. You need to monitor them, you need to help them, but we do allow them to fast. Aap international guidelines dekhenge, they say don't allow if anybody is taking insulin more than 2 times a day, but we do allow. Type 1 ke diabetes ke patient jo din mein 2 baar ya 3 baar insulin lete hain, hum kya karte hain? Jo Ramzan mein hamesha ek cheez yaad rakhni hai, jo dawai aap subah ke waqt lete hain aam dinon mein, वो रमज़ान में आपका इफ्तार हो जाता है. और जो रात के वक्त आप दवाई लेते हैं वो आपकी सहरी पे हो जाती है. जो सुबह के वक्त दवाई लेते हैं इफ्तार पे, वो फुल डोज लेना है. जो दवाई रात को लेते हैं वो सहरी के वक्त, मोस्ट ऑफ द टाइम वी गिव हाफ ऑफ दैट डोज. तो सुबह आपकी
रोजा खोलने के वक्त, इफ्तार के वक्त, रात की दवाई सहरी के वक्त, लेकिन वो आधी हो जाएगी. सो व्हाट यू नीड टू डू इज दैट इफ्तार, नो चेंज इन यूजुअल मॉर्निंग इंसुलिन डोज. एट बेड टाइम व्हाट यू नीड टू डू इज लेस देन 50% ऑफ द लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन लाइक लेंटस एंड द थिंग्स लाइक लेवामाइड वी आर यूजिंग इट. तो आप क्या करते हैं, जो लोग 3 मरतबा इंसुलिन ले रहे हैं उनको आप प्लेन इंसुलिन या रैपिड एक्टिंग इंसुलिन इफ्तारी के वक्त दें, उनको आप रैपिड एक्टिंग इंसुलिन सहरी के वक्त दें, और इनका लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन आप इनको इफ्तारी के वक्त दे दें. अगर वो मिक्स्ड इंसुलिन ले रहा है 2 मरतबा, तो आपने क्या करना है, फुल डोज सुबह का वो आप इफ्तार के वक्त दे दें, हाफ डोज आप सहरी के वक्त दे दें. एट इफ्तार द यूजुअल मॉर्निंग डोज, अगर जो पीपल आर टेकिंग 70-30, जो डाइट पे, उनको आपने कुछ भी नहीं करना, उनको डाइटरी एडवाइस देनी है कि ज़्यादा मीठा नहीं खाना. जो लोग मेटफॉर्मिन पे हैं, मेटफॉर्मिन पे जो भी पेशेंट है, लाइक गिव यू एन एग्जांपल, अगर वो 3 मरतबा मेटफॉर्मिन ले रहे हैं या 2 मरतबा ले रहे हैं 1 ग्राम, इफ्तारी के वक्त वही सुबह का डोज दे दें, सहरी के वक्त आप मेटफॉर्मिन को आधी कर दें, एंड दे डू वेल. मेटफॉर्मिन हम सबको पता है हाइपोग्लाइसीमिया नहीं होता. बट हैविंग सेड दैट, एक बात हमेशा याद रखनी है, हम भी पढ़ाते रहे और लोग भी कहते हैं कि मेटफॉर्मिन से हाइपोग्लाइसीमिया नहीं होता. मेटफॉर्मिन से हाइपोग्लाइसीमिया उस वक्त नहीं होता जब आप तौर तरीके का खाना खाते हैं. अगर आप तौर तरीके का खाना नहीं खाएंगे तो मेटफॉर्मिन से भी हाइपोग्लाइसीमिया होगा. सो दैट्स द रीज़न सहरी के वक्त हम मेटफॉर्मिन कम कर देते हैं. ग्लाइटिजोन, जो पायोग्लिटिजोन एंड द रोसीग्लाइटिजोन, उसमें भी हाइपो नहीं होता. यू डोंट नीड टू चेंज द डोज. सल्फोनिल यूरियाज, ये जो एमरीलैग या ग्लिबन क्लेमाइड या जो हम कहते हैं डायवनीलैग, ग्लिकोसाइड, डायमाइक्रोन, जो भी है, यू टेक योर यूजुअल मॉर्निंग डोज एट इफ्तार टाइम एंड रिड्यूस द डोज पॉसिबली हाफ एट सेल, अगर जो लोग 2 मरतबा ले रहे हैं. जो लोग कम्बिनेशन थेरेपी पे है, मेटफॉर्मिन भी सुबह ले रहे हैं और सल्फोनिल यूरियाज भी ले रहे हैं, सल्फोनिल यूरियाज एंड मेटफॉर्मिन इफ्तार के वक्त वही रहेगा, इनका डोज सल्फोनिल यूरियाज या तो आप सहरी के ऊपर छोड़ दें, यू ओनली टेक द मेटफॉर्मिन. इंसुलिन पे द सेम थिंग विच इज फॉर टाइप 1, यूजुअल मॉर्निंग डोज एट इफ्तार टाइम एंड 50% ऑफ इवनिंग डोज. मॉनिटरिंग आपने करनी है. अभी उलमा भी आपको बताएंगे, एक चीज पक्की है कि रमजान में लोग हमेशा कहते हैं कि हम शुगर मॉनिटर करेंगे ब्लड से तो हमारा रोजा तो नहीं टूट जाएगा. रोजा नहीं टूटता, वजू टूट जाता है. सो दे कैन मॉनिटर एज मेनी टाइम्स एज दे लाइक, बट दे शुड, और यूजुअली वी एनकरेज द पीपल टू डू द सेल्फ मॉनिटरिंग एंड मॉनिटर द ब्लड शुगर बोथ एट इफ्तार टाइम एंड द यूजुअल गुड टाइम इज असर के वक्त, इफ्तारी के 2 घंटे के बाद, जो मैं कहता हूँ कि इशा की नमाज से जाने से पहले, सहरी से पहले और सहरी के 2-3 घंटे के बाद. दिस आर द यूजुअल बेस्ट टाइम व्हेन यू शुड मॉनिटर द ब्लड शुगर एंड दिस आर द टारगेट्स जो आपने मरीज को हम हमेशा लिख के देते हैं कि आपका बिफोर सहरी योर ब्लड शुगर शुड बी बिटवीन 100 and 120, सहरी के 2 घंटे के बाद 140 to 180, जो विच इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट ब्लड शुगर लेवल दैट नीड्स टू बी मॉनिटर्ड. आप मरीज को बता दें कि सहरी के 2 घंटे के बाद अगर आपका शुगर 140 से कम है तो उस दिन तो रोज़ा तोड़ दे, दूसरे दिन सहरी पे अपनी दवाई कम कर दे या खाना बढ़ा दे. अगर मेरा सहरी के 2 घंटे के बाद शुगर 180 से ज़्यादा है तो मुझे पता या मैं खाना ज़्यादा खा रहा हूँ सहरी पे या मैं दवाई कम ले रहा हूँ. नेक्स्ट डे अपने डॉक्टर से या खुद से अपना डोज एडजस्ट थोड़ा सा कर लें, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है कि 140 टू 180 इससे कम नहीं हो. एंड द सेम अप्लाइज इफ्तार के 2 घंटे के बाद का, विच इज़ इशा की नमाज से पहले, स्पेशली द पीपल हु आर गोइंग फॉर अ तरावी. हम हमेशा उनसे कहते हैं कि अगर आपकी शुगर 140 से कम है तो आप तरावी से जाने से पहले एक फ्रूट खा के जाएंगे, और अगर आप 160 से ज़्यादा है इसका मतलब है आप इफ्तार पे बहुत ज़्यादा खाना खा रहे हैं. So your patient needs to be told, the family needs to be told that they should try, or agar isse ye upar niche sugar ho raha hai, they should see their doctor or adjust the dose or their diet. This is always important ke diet wo kare. So this is what is pre-Ramadan counseling. So for Kesar next time, or for the organizing committee,
If you're planning your lectures on Ramadan next year, it should be at least 6 weeks before. And so the doctors, the primary care physicians, who encourages or the patient when they go to them, they should take into consideration those things to make sure that we make those people fast effectively and safely. So hence we conclude fasting in Ramadan is uncomplicated, diabetic is safe. It needs more scientific approach with good pre-Ramadan counseling of patients and their family members, especially in terms of dietary compliance. Further studies are needed to look into the seasonal and the regional variations. This is what I said earlier on. 35 saal aur 20 saal lagenge jab hum Muslim doctors bed ke guidelines banayenge. So my young doctors still have to a long way to work, and they need to take care of our Muslim diabetics. Thank you very much.